तो आज हमारे पास ये लैपटॉप आया था जो कि बहुत ज़्यादा स्लो हो गया था और इसमें विंडो 11 इंस्टॉल थी जो कि इस लैपटॉप को और ज़्यादा स्लो कर रही थी। तो हमने भी कस्टमर को बोला कि इस लैपटॉप में आप एसएसडी ऐड करवा लीजिए, तो कस्टमर ने साटा एसएसडी ऐड करवाई। मैंने बोला कि एनवीएमई लगवाओ, लेकिन कस्टमर ने बोला मैं साटा लगवाऊंगा, तो हमने भी साटा लगा दी। तो गाइस सब कुछ करने के बाद गाइज हमने इसको पैक करा और विंडो इंस्टॉल कर दी। अगर वीडियो पसंद आए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना।